नमस्कार दोस्तों, शिवम क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। आज आप सभी के मैं राजस्थान एलडीसी भर्ती की टाइपिंग टेस्ट की संपूर्ण जानकारी का वीडियो लेकर आया हूँ। तो आज का वीडियो है 23/7/2019, आज का है, अभी का। तो चलो शुरू करते हैं। बोर्ड द्वारा लिपि ग्रेड सेकंड यानी लिपि ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक संयुक्त भर्ती सीधी भर्ती 2018 द्वितीय पेश यानी सेकंड पेश में लिपिक भर्ती हेतु परीक्षा दिनांक 3/9/2019 से दिनांक 6/9/2019 तक कंप्यूटर एवं कंप्यूटर पर हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण यानी टाइपिंग दक्षता परीक्षण ऑनलाइन आयोजन की जा रही है। इन पदों के लिए विज्ञप्ति जारी हुई है और दिनांक 16/4 को ये भर्ती खुली विज्ञप्ति जारी हुई। तो इसके लिए क्या करना होगा आपको, तो सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों को 450 रुपये का शुल्क फीस ऑनलाइन जमा करवाना होगा और पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग वाले के लिए 350 रुपये और ST SC OBC वालों के लिए और ST SC वालों के लिए 250 रुपये और भर्ती के उपयुक्त SSO ID पर जमा करवाए और क्या क्या है और कनिष्ठ सहायिका सीधी भर्ती फेज सेकंड हिंदी अंग्रेजी टंकण दक्षता दिशा निर्देश यानी क्या क्या दिशा निर्देश है। तो आपको क्या क्या करना होगा, तो हिंदी टाइपिंग 10 मिनट में 25 अंक यानी और कुल कितने अर्हता न्यूनतम 9 क्रमांक यानी न्यूनतम 9 अंक होना चाहिए। समय 10 मिनट और अंक 25 और अंग्रेजी के लिए है 10 मिनट और उनके भी 25 अंक है और हिंदी दक्षता परीक्षण के लिए भी टाइपिंग परीक्षण के भी 10 मिनट और 25 अंक है। कम से कम या न्यूनतम मार्क्स होने चाहिए, कम से कम 9 नंबर होना चाहिए, 9 अंक प्राप्त करने चाहिए और दोनों भाषाओं के हिंदी अंग्रेजी प्रत्येक भाग 25 अंकों का होगा और प्रत्येक भाग 10 मिनट का समय दिया जाएगा। तो आपको 10 मिनट का समय दिया जाएगा। ये ऑफिशियल साइट का वीडियो है और आगे क्या जानकारी है, दक्षता संपूर्ण जानकारी है और इस प्रकार आप देख सकते हैं क्या क्या करना है। ये इस तरह दिशा निर्देश इस तरीके से टाइप करना है। वह आप सभी ने तैयारी की हुई होगी और किन किन का, और सभी अब अपने कमेंट बॉक्स में बताएं कि किन किन का सिलेक्शन हुआ है इसके अंदर सेकंड फेज में। और बेस्ट ऑफ लक सभी को मेरी तरफ से।